की, जिसके बारे में आप सुन रहे होंगे कि राजस्थान और एमपी में काफी बच्चे इससे मर गए, तकरीबन 10-12 केसेस आपको आए होंगे। कोल्ड ड्रिंक सब कफ सिरप जो है इसमें एक केमिकल मिला है, डाई इथिलीन ग्लाइकॉल, जिस कारण से टॉक्सिसिटी, अल्कोहल टॉक्सिसिटी होती है बॉडी के अंदर, ऑक्सीडेट बनते हैं, जिससे बच्चों की डेथ हो रही है। अब सरकार ने तो कफ सिरप बैन कर दिया, लेकिन जिन बच्चों की मौतों से गवाही कौन देगा या उसका इंसाफ कौन करेगा? देखिए होता क्या, कफ सिरप को मीठा बनाने के लिए और गाढ़ा बनाने के लिए कई बार कई कंपनियां डाइथिन ग्लाइकॉल यूज करती है, क्योंकि सस्ता केमिकल होता है, लेकिन ये हार्मफुल है, बच्चे एक्सपायर किए हैं। और इन बच्चों की जवाबदेही मौत की कोई तय तो करेगा ही। सरकार ने बैन किया है, लेकिन केमिकल आया कैसे, गवर्नमेंट की लापरवाही हुई कैसे? प्लस लोग सस्ता खोजने के चक्कर में कोई भी कफ सिरप मेडिकल से लेकर पी लेते हैं। ऐसा नहीं है, कफ सिरप शुड बी ऑफ हाई प्रायोरिटी। आप अच्छी चीज़ यूज़ करो, दादी माँ खुद से न बनो, डॉक्टर से सलाह लो। 10-20 महंगा ऊपर नीचे होता है, पर जान से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, हमसे जुड़ते रहें, हम रोज़ आपके लिए कुछ ना कुछ नया लाते रहेंगे।